हाँ हेलो गाइस, ये टीवीएस कंपनी का एंटॉक स्कूटी है, BS6 मॉडल है। इस स्कूटी में जब कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, साउंड क्रिएट कर रहा है। स्टार्ट करो गाड़ी। अभी स्टार्ट करके आप लोग को दिखा रहा हूँ क्या क्या चीज़ का प्रॉब्लम है इसमें। देखिए प्रॉब्लम जो इसमें है, ये मैग्नेट साइड से प्रॉब्लम आ रहा है। इंजन से साउंड आ रहा है, देख सकते हैं आप लोग। इस तरह से साउंड आ रहा है। पहले भी हम इस तरह से वीडियो बना के हम यूट्यूब में डाल के रखा हूँ। देखिए इसमें क्या प्रॉब्लम है, मैकेनिक भाई लोग आप लोग कमेंट करके हमको बताइए क्या प्रॉब्लम है, क्या चीज़ का साउंड कर रहा है। ये देखिए बहुत सारा साउंड क्रिएट हो रहा है कि BS6 एंट्रॉक है ये वाला। देख सकते टीवीएस कंपनी का। ये ज़्यादा साल हुआ नहीं है, करीबन 2 साल जैसा हुआ ना, 2-3 साल जैसा हुआ। कस्टमर का कहना है। इसका देखिए साउंड जो पहले भी हम इस तरह से साउंड हम ऑलरेडी बना के रखा हूँ। ये आपका यूट्यूब में जो हम बना के ऑलरेडी रखा हूँ। क्योंकि ये साउंड जो आता है वन बाई बेयरिंग का साउंड है। वन बाई बेयरिंग में जो 27 नंबर का जो एक नाट रहता है, वो नाट जो खराब होने से, इस तरह लूज होने से इस तरह से साउंड आता है। देखिए इस तरह से नॉइज जो बहुत सारा साउंड जो बहुत सारा खराब हो गया है इस इंजन का जो। ठीक है, रनिंग में जो बहुत सारा साउंड करता है। ठीक है, फाइनली जो हम इसको खोल लेता हूँ। खोलने के बाद आप लोगों को देखा रहा हूँ कौन सा पार्ट जो प्रॉब्लम है इसमें, ये आप लोग वीडियो में बना रही है। देखिए फाइनली जो हम इंजन जो सारा इंजन जो यहाँ में ऑलरेडी खोल कर रखा हूँ, इसमें जो क्या प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम जो इसमें है। ठीक है, पूरा ये यहाँ में देखिए इंजन का जो केसिंग है, ये बॉडी जो हम वहाँ में रखा हूँ। एंड इसकी जो BS6 मॉडल है, देख सकते हैं हम लोग BS6 मॉडल है। हम ऑलरेडी वहाँ में जो चीज़ से इंजन का बॉडी रखा हूँ, यहाँ में जो इंजन है देख सकते हैं इंजन सारा की सारा सामान हम खोल कर रखा हूँ। अभी हम जो फाइनली हमें प्रॉब्लम जो इसमें है, इसका अंदर में जो प्रॉब्लम है, ये कवर खुलेगा। अभी फाइनली जो हम मोबिल कस्टमर को बोला था, मोबिल जो यही लगाएगा, अलग नया मोबिल डालेगा नहीं कस्टमर ने। फिर क्या गया, हम मोबिल को थोड़ा गिनने के लिए दिया हूँ। अभी ये किसी को खोलेगा, खोलने के बाद जो बीमारी जो इसमें है, इधर ही है बीमारी जो इसका अंदर में है, बीमारी इसका अंदर में है, कोई अलग बीमारी नहीं है। कुछ इंजन में प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम जो इसमें है वन बाई जो सेल्फ का जो वन बाई बेयरिंग रहता है, वो बेयरिंग का प्रॉब्लम है। हम इसको खोलता हूँ, खोलने के बाद आप लोगों को दिखा रहा हूँ, स्टार्ट करके भी दिखाता हूँ। पहले स्टार्ट करने में किस तरह से साउंड था, अभी स्टार्ट करने में किस तरह से साउंड हो रहा है, वो आप लोग को बना करके आप लोग को स्टार्ट करके लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ। आप लोग वीडियो में बना रहिए। लाल हमारा रखा हूँ यहाँ में देखिए, इसका केसिंग है, ये वाला ये केसिंग है, ये वन बाई बेयरिंग साइड है, वो है मैग्नेट साइड का केसिंग है। ये देख सकते हैं वन बाई बेयरिंग है। देखिए इसमें जो प्रॉब्लम कौन सा वाला प्रॉब्लम हो रहा है, यहाँ में देखिए ये देखिए थोड़ा सामने लेके आओ कैमरा। ये देखिए साउंड कर रहा है, लेकिन यहाँ में जब आप लोग को साउंड करेगा, ये जो इस तरह से साउंड होगा तो आप लोग समझ लेना है, क्योंकि इसमें कुछ खराबी नहीं है। वन बाई बेयरिंग सेल्फ का ये वन बाई बेयरिंग जो कुछ साउंड नहीं है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम जो ये नाट में है, ये देखिए 27 नंबर वाला जो नाट है, ये देखिए ऑलरेडी लूज है। देखते चलो, देखिए कितना सारा लूज है। देखिए तो सामने लेके आओ, देखिए कितना सारा लूज है, देख सकते हैं आप लोग। देखिए लूज हाथ से घूम रहा है। देखिए इसका ही प्रॉब्लम है, अलग कुछ प्रॉब्लम नहीं है इसमें। देखिए ये साउंड जो हो रहा है, इसके लिए जो साउंड हो रहा है, स्टार्ट देने के साथ साथ जो गाड़ी जो साउंड हो रहा है, टक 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 इस तरह से साउंड हो रहा है, इस तरह से साउंड क्रिएट कर रहा है। रनिंग में जो बहुत सारा साउंड होता है, इसलिए इस नाट के लिए इस तरह से प्रॉब्लम हो रहा है। देखिए वन बाई बेयरिंग जो ये वन बाई बेयरिंग का जो ये वहाँ में है, ये जो प्रॉब्लम है, इसका कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम जो इसमें है, ये देखिए फाइनली हम इसको टाइट करके इंजन जो हम इसमें केसिंग में जो हम इंजन जो सारा ये इंजन जो फिटिंग करके बाद हम जो बॉडी में लगाएगा, बॉडी में लगाने के बाद आप लोग को लाइव प्रूफ स्टार्ट करके देखेगा। आप लोग के साथ भी इस तरह से प्रॉब्लम होने से आप लोग ये नोटिस कीजिए, यहाँ में जो नोटिस कीजिए, ये सब प्रॉब्लम होने से इंजन खोलने के लिए जरूरत नहीं है, कुछ भी सामान खोलने के लिए जरूरत नहीं है। सिर्फ आप लोग वन बाई मैग्नेट साइड में खोलिए, खोलने के बाद बीमारी जो यहाँ में है, अलग कुछ बीमारी नहीं है। देखिए पहले भी हम इस तरह से वीडियो बना के हम यूट्यूब में डाल कर रखा हूँ। ये प्रॉब्लम जो यहाँ में है, लेकिन अलग कुछ खुलिए मत आप लोग। देखिए ये नट टाइट करने के बाद सब ये नट जब आप टाइट करेगा, टाइट करने के बाद जो गाड़ी जो स्मूथली साउंड आएगा, जब नया जो जिस तरह जो नया होता है गाड़ी, नया में जिस तरह साउंड होता है उस तरह से साउंड आएगा इस बाइक में भी, इस स्कूटी में भी। फिर भी हम ये आप लोग को जो जितना सारा जानकारी देने के लिए मैं आप लोग को जानकारी दे रहा हूँ। ठीक है, अभी जो हम फाइनली इसको जो फिटिंग कर लेता हूँ, फिटिंग करने के बाद हम जो केसिंग में जो बैठा लेगा, स्कूटी में जिस में बैठाने के बाद आप लोग को लाइव प्रूफ दिखाएगा स्टार्ट करके किस तरह से साउंड पहले था, अभी जो किस तरह से साउंड हो रहा है। आप लोग वीडियो में बना रही है। हम ये काम इसको हम थोड़ा क्लीन कर लेता हूँ। क्लीन करने के बाद इसको टाइट करने के बाद हम फिटिंग करता हूँ। आप लोग वीडियो में बना रही है। देखिए हम पूरा इंजन जो चेसिस में जो हम बैठा लिया है, देख सकते हैं आप लोग पूरा इंजन जो बैठा लिया। अभी स्टार्ट करना बाकी है, स्टार्ट किया नहीं। हम सोचा लाइव प्रूफ आप लोग को दिखाएगा स्टार्ट करके किस तरह से साउंड क्रिएट हो रहा है, साउंड स्मूथ हुआ है कि नहीं हुआ है। देखिए इंजन जो देखिए हम किस इंजन जो हम ऑलरेडी बाइक में स्कूटी में जो चैम्बर में जो हम बैठा लिया हूँ, देख सकते हैं आप लोग। अभी जो लगाना है, अभी जो स्टार्ट करके देखना है। अभी यहाँ से अभी जो ऑन करके देखता हूँ। अभी जो यहाँ में
पेट्रोल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए देखिए बराबर पेट्रोल आ रहा है, बराबर आ रहा है। अभी इसको लगा लेता हूँ, लगाने के बाद आप लोग स्टार्ट करके दिखा रहा हूँ लाइव प्रो किस तरह से साउंड हो रहा है। अभी पहले किस तरह से, अभी किस तरह से साउंड हो रहा है। पहले हम इसको लगा लेता हूँ। अभी देखिए पेट्रोल भी हम चेक कर लिया, पेट्रोल भी बराबर आ रहा है। इंजन जो हम चेसिस में जो बैठा लिया देख सकते हैं लोग, पूरा पूरा बैठा लिया। अभी जो साउंड पहले जो किस तरह से साउंड था, अभी जो किस तरह से साउंड आ रहा है वो आप लोगों को लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ। क्योंकि इसमें जो प्रॉब्लम कौन सा वाला प्रॉब्लम था आप लोगों को शायद देखा होगा वीडियो में। देखिए अभी जो स्टार्ट करना बाकी है, अभी स्टार्ट करता हूँ। देखिए सारा के सारा सामान जो हम ऑलरेडी फिटिंग हो गया, वायरिंग का कनेक्शन भी सारा के कपलर लोग हम ऑलरेडी लगा लिया। अभी जो चाबी स्विच ऑन करता हूँ, ऑन करने के बाद स्टार्ट करके दिखा रहा हूँ आप लोग को। आप लोग वीडियो में बना रही है, देखते रहिए। अभी देखिए डिस्प्ले में लाइट भी शो कर रहा है, हॉर्न भी बराबर काम कर रहा है। अभी जो सेल्फ इस करेगा, सेल्फ से स्टार्ट करेगा, साउंड जो किस तरह से आ रहा है। अभी देखिए फाइनली जो हम सेल्फ यूज़ कर रहा हूँ। अभी रुकिए एक सेकेंड। अभी देखिए फाइनली जो सारा सामान भी बैठा लिया, अभी बाहर में लेके आया क्योंकि अंदर में थोड़ा अंदर हो रहा था, कैमरा जो क्लियर नहीं आ रहा था। क्लियर दिखाने के लिए आप लोगों को अभी देखिए सभी चीज़ ऑन कर लिया, हॉर्न भी बराबर काम कर रहा है, हॉर्न भी बराबर काम कर रहा है। अभी देखिए सर्विस करके देखेगा किस तरह से साउंड क्लियर हो रहा है। देखिए अभी की चीज़ ऑन है, हॉर्न बराबर काम कर रहा है। अभी देखिए सर्विस करेगा। अभी देखिए साउंड पहले किस तरह साउंड था, अभी देखिए किस तरह साउंड आ रहा है। पहले जो हम स्टार्ट किया था, फर्स्ट खोलने का पहले जो हम स्टार्ट किया था हमारा खोलने का पहले जो जिस तरह से साउंड कर रहा था हम, तो आप लोगों को स्टार्ट करके दिखाया था। अभी देखिए साउंड कितना स्मूथ हो गया, देख सकते हैं आप लोग कितना स्मूथ साउंड हो गया। पहले जो साउंड कर रहा था टक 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 इस तरह से साउंड कर रहा था, क्लियर जैसे टक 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 इस तरह से साउंड हो रहा था। अभी देखिए साउंड देखिए कितना स्मूथली साउंड आ गया। अभी देखिए फाइनली जो इंजन नया का जैसा साउंड आ गया। देखिए आप लोग भी इस तरह सा प्रॉब्लम होने से आप लोग भी स्टेप बाई स्टेप चेक कीजिए, स्टेप बाई स्टेप चेक करने से बीमारी जो हर हाल में मिलना होना है। क्योंकि इसमें से कौन सा पार्ट जो प्रॉब्लम था ये आप लोग को वीडियो में पता चल जाएगा। वीडियो में हम अपलोड करेगा तो आप लोग वीडियो में पता चल जाएगा। ज़्यादा कुछ खोलने के लिए छेड़छाड़ी मत कीजिए, लेकिन काम जो बारीकी से चेक कीजिए और कौन सा पार्ट जो खराब है वो वाला आप लोग चेक कीजिए। देखिए साउंड देखिए, कैमरा इधर लेके आओ, साउंड देखिए किस तरह से साउंड आया है। देखिए पहले किस तरह से साउंड आ रहा था, अभी देखिए किस तरह से साउंड आ रहा है। देखिए अभी देखिए कितना स्मूथ साउंड आया है। जब डीलर से जो गाड़ी आता है इस तरह से साउंड आ रहा था, पहले जो टक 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 इस तरह से साउंड आ रहा था। देखिए अभी देखिए कितना स्मूथली साउंड है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। अभी गाड़ी में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। अभी देखिए कस्टमर से थोड़ा हम बात कर ले, कस्टमर के साथ किस तरह से प्रॉब्लम हुआ था। इधर उधर आओ। अभी आपका गाड़ी जो क्या साउंड कर रहा था, वो मोटर में जो टक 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 करके आवाज कर रहा था। हाँ अच्छा हुआ है, अभी अच्छा हुआ है ना, अच्छा हुआ है। अभी कि नया का जैसे हुआ, नया का जैसे हुआ है। हाँ वही है। देखिए काम को आप लोग समझना है, तरीके से चेक करना है, चेक करने के बाद आप लोग काम करना है। देखिए स्टेप बाय स्टेप चेक करने से बीमारी जो हर हाल में मिल जाता है। क्योंकि इसमें कुछ भी हम लगाए नहीं, एक ही चीज़ लगाए हम, सिर्फ एक मैग्नेट साइड का जो गैसकेट रहता है, या में जो गैसकेट रहता है, ये साइड का जो गैसकेट रहता है वही गैसकेट लगाया। क्योंकि मैग्नेट में जो मैग्नेट खोलने के बाद जो आपको क्या होता है, ये केसिंग का जो गैसकेट जो टूट जाता है, टूटने के कारण से नया लगाना है। क्योंकि रिस्क नहीं लेना है, क्योंकि ये सब अंदर का सामान है, इसलिए गैसकेट लगा लेना है। ठीक है, हम जिस तरह से काम किया हूँ, जिस तरह से आप लोग बहुत सारा मेहनत करता हूँ आप लोग को वीडियो देने के लिए। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कीजिए, क्योंकि आप लोग जितना शेयर करेगा उतना हम आगे बढ़ सकेगा और भी हम अच्छा आप लोग को वीडियो दे सकेगा। ये वीडियो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कीजिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।